चलो भाई न्यू वीडियो लेके आ चुके। चलो लोनल खेलते, चलो चलो लोनल खेलते हैं। लगा रहे मैच मेकिंग हो चुका है। चलो ओपोनेंट में कौन आया है देखते हैं। अरे यार कौन सा सेटिंग ऑन हो गया। चलो सेटिंग चेंज कर लेते हैं। तीसरा बना चलो। अरे क्या हो रहा है। अरे बस वीडियो जब बनाता हूँ ना तब SMS आता है। चलो चलो खेलते हैं। अरे यार रास्टर वाला रास्टर का बाल वाला बताया है। चलो मारते इसको। चलो लग जा वन टैप। क्रिटिकल का वन टैप लग जा। चलो चलो थोड़ा सा ही बाकी था। वन टैप लग जाता। चलो अरे हो गया। वन टैप लग गया ब्रो। वन टैप लग गया। चलो अरे यार क्या हो रहा है साला। पिंग भी खराब चल रहा है। चलो चलो क्रिटिकल से खोपड़ी उड़ा देते हैं। रास्टर का बाल वाला आया है। चलो चलो अटक लग साला। अरे यार अरे शिट नहीं लग रहा है। अरे लग गया। अरे भाई क्या बढ़िया हेड लगा है। चलो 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 कौन सा गन लेते। चलो इमरजेंसी फोन लेते हैं। इसका शॉट खेलते हैं। चलो हो जाएगा। ये ट्रेनिंग राउंड में प्रैक्टिस करना पड़ेगा। M187 में बहुत बढ़िया खेलता हूँ। देखते लोनेट में कुछ काम आता है कि नहीं। अरे चलो अरे भाई बॉडी क्यों लग रहा है। अरे हेड लग गया। अरे देखो क्या लीला है। व्हाट्सएप पर SMS आ रहा है। फनी कॉल भी कर रहा है लगता है शायद। चलो चलो वीडियो बना लेते हैं पहले। चलो चलो हेड लगाते। बॉडी नो बॉडी हेड चलो हेड मारते। अरे हेड लगा नहीं मरा है साला। चलो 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 हेड लग जाएगा। चलो हेड अरे निकलता क्यों नहीं। मेडिकेट कर लेता हूँ थोड़ा सा। मेडिकेट हो जाए उसको मत। अरे यार मर। चलो चलो हेड लगेगा। चलो अरे हेड ही नहीं लग रहा। क्या हो रहा है मेरे को। चलो हेड लग गया। थोड़ा सा डैमेज का बाकी था लगता है। शायद वो मेडिकेट नहीं कर पा रहा था। अरे भाई जो अभी भी मेरा वीडियो देख रहे हो फ्री फायर का गेम प्ले का लाइक सब्सक्राइब कर दो भाई प्लीज यार। लाइव पे भी आएंगे। अरे यार लाइव पे भी आएंगे। तुम लाइक सब्सक्राइब करो जल्दी से। चलो यूपी ले दिए हैं। सामने का बंदा यूपी ले रहा है। चलो मारते हैं। यूपी से प्रैक्टिस नहीं कर पा रहा हूँ। यूपी का स्किन भी कुछ नहीं किया है। ईवो स्किन था 3 लेवल का। वो या ईवो। चलो मार के देखते हैं। चलो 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 अरे साला नहीं मरा। यार बॉडी खेल के चला गया साला। अरे यार इमोट भी दिखा रहा है। क्या करूँ न्यूक्लियर साला एक स्क्रीन में निकल गया। रास्टर वाला बंडल नहीं हेड वाला बंडल। चलो साले को एमपी से खोपड़ी उड़ाते। अरे यार बॉडी क्यों लग रहा है। हेड चिपक हेड चिपक भाई हेड चिपक। अरे चलो चलो अरे यार क्या हो रहा है भाई क्या हो रहा है। चलो अरे यार बॉडी लग रहा है। मार के चला जा रहा है। चलो व्हाट्सएप का फिर से मैसेज
मैसेज, दिमाग खराब हो जाता है वीडियो बनाने के बाद में मैसेज आता है। इंटरनेट इजेक्ट कर लेंगे हम, इजेक्ट कर से खोपड़ी उड़ा देंगे। चलो थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेते हैं। हेड मारेंगे, जाके हेड मार देंगे। चलो देखते हेड लगता है कि नहीं। अरे यार गोली मिस हो रहा है। अरे यार गंदा गंदा खेल रहा हूँ। चलो लग गया मेरा, हेड हो गया भाई। दूसरे वीडियो में मिलते हैं। तुम लाइक कर दो वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो यार प्लीज।